आज भैया कई दिनों बाद सोचा क्यों ना एक वीडियो बनाई जाए यूट्यूब पे डालने के लिए। तो इसलिए चलिए शुरू करते हैं। तो आज हुआ क्या कि भाई लगन की गाड़ी होगी पंक्चर, तो उसके लिए ये टायर लेके जाना है। मतलब उसको टायर फ्लैट मिला जब वो था। अब हमको क्या करना है कि वो गाड़ी लेके जानी है। पहले थोड़ी हवा भराएंगे पेट्रोल पंप पे। ये देखो मैं यहाँ पे रहता हूँ, वो लोकेशन। चक्की ले यार। ये आगे खड़ी है अनुज की गाड़ी, जो भी अपना भाई है। और पीछे है या मेरी गाड़ी है, या कई दिनों इस तरह ही खड़ी है, दूसरी चलाए करूँ। तो ये अनुज के एक रोज़ भाई पीछे करके थम है, रोज़ बिड़ावा ही ना। पर क्यों बिड़ावा है तो वो नहीं क्यों बिड़ावा है। ये अनुज कमेंट कर देना भाई क्यों बिड़ाते हैं, तो रीज़न बता दे। बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये लगन की गाड़ी देखो भैया, इधर लगाई है चौधरी साहब। सॉरी गाइस। इसने टायर ना रख दिया। ओ भाई गाड़ी चेक करो, लेक्सस हैंडल आ लेना। दोबारा दिखा मेरे को। नाइस। Normal voltage. Waiting for connection. यो है हाइब्रिड गाड़ी भाई। यो होगी हाइब्रिड, मतलब है यह चला बिजली से भी और पानी से भी, मतलब बिजली से भी और गैस से भी। यार मैं तो शीशा ही खोल लिया कि ऐसी चलानी है। टायर आवाज़ करा है। बहुत बुंडा बाजा है। मैं तो फोर्स फ्लैश लगाए चलाऊँ यार, क्योंकि स्पीड ही पर नहीं लिमिट थोड़ी ट्रैफिक के आगे चलना रहा है। धीरे चला गया उसका सड़क पे। यहाँ $2 लगेंगे, फिर 1 2 3 मिनट कोई चलावेगा। भरना भी जितनी भरनी है भर लो। चक दे फट्टे नप दे गिल्ली। देखो गाइस, टायर में नट चला गया था तब पंचर हो गया। इंडियन रेस्टोरेंट। व्हाट इज दिस? तो भैया टायर लगवा के मैं इधर आ गया था काम करने के लिए। भूख लगी है तो खाना खा रहा हूँ। अनुज वेट कर रहा है, मीटअप हो गया अभी। ताकि दोबारा बंद करूँ इसकी भाई गाड़ी अंदर से खुलती नहीं है। तो अभी अनुज ने ना कन्विंस कर लिया मेरे को बीच पे जाने के लिए। बैठ जा भाई, जगह देख ले। सवारी सामान की खुद जिम्मेदार है। आज काम कौन चल रहा हो बढ़िया। तो आयुष को ने फोन करो कि आज यार बीच पर चलना। ताए बाद में गया ही को नहीं कदे, तो आज चाल पड़ा। कैमरा पर आयुष पूरा तैयार है। राइड है तैयार किया, तैयार ही रही है वैसे। वो तैयार है क्या?
कमेंट करके बताओ तैयार हो वीडियो चलाओ मैं बताऊँ एक यहाँ की बात छोड़ फिर इंडिया में यार सही में पता को नहीं लोगों ने कि भाई कहीं कह नहीं भाई कनाडा में काम कुम को नहीं। हाँ। तो देख यार अपने कने काम है बढ़िया गाड़ी है। हाँ। अत्ता बेला भी यहाँ की आराम बीच पर घूमन आ रहा। अच्छा। हाँ। तो आ तो गलत है यार काम तो बहुत है यार इतने करने वाला खतर सब कुछ है तो हिर पकड़ जो भी है हिर पकड़ जो तो को नहीं आ तो गलत कह दूं तो देते फिर चार देखो कहाँ पे आ चुके हैं मच्छर साइड कितने तेरे पे भरोसे ओ आदत बना दी। वो देखो गाइस इधर पार्क नहीं कर सकते गाड़ी इधर वो लेबल लगा हुआ। अरे राने एक और बात बता दूं ये पानी है ना इधर का मेरे को नहीं पता पर टोरंटो जो बीच है नहीं बड़ा मीठा है पानी तो बाहर नदी है भाई यार बीच है वीडियो दिखाऊं तो नदी का बीच हो जाएगा दूर दूर तक देखा सिर्फ समझो जब भी कहूँ पानी की कमी को नहीं देश में कभी दुनिया में जा चुके हैं इधर बीच पे अभी करेंगे पुलअप्स आ जाओ फॉलो मी बीच तो दिखा दूं ओए आ जा एक 100 मार दिया 100 पर ना कर दी गई वीडियो नहीं एक हाथ मार के दिखाऊंगे। हाँ नहीं है मार दिया ओ ये देखेगा इसके लिए एक लाए तो बनता है साला बस इधर कोई गोरे धुएं तप रहे थे वो चले गए अब हमारा मिशन है इसको धुएं को दोबारा जलाना देखते हैं इसको जलाएंगे अब फूकनी लिया पूरी इंडिया की फीलिंग ले ली भाइयों आज आई लाइक इट पार्सल में आई इंडिया ओके ओके अरे इस तरह ना अगर मार फूंक मार अरे वाह लिया तवो बेलन बुन लिया बना लिया फिर तीवन रोटी इरा थोड़ी बड़े गो मेरी वीडियो बना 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 मेरे को अभी तक याद है कनाडा आ गया तो मैं ऐसे भूला नहीं हूँ कांटे इस पे थोड़े ऐसे ऐसे लगा देते हैं मेरे को सब पता है हीरा बैठे इंडिया की याद आ गई मतलब मेरे को इंदिरा कने कौन बैठे इधर बाद में गिंदाई तू बैठे हो कंटा चुलिया जहरीला तो नहीं अरे काला आने लग गया आग जला इंगा कोनी लग गई ठीक है भैया इंगा कोनी लग गई बाकी अब मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में अगर अपलोड करूँगा तो ये देखो गाड़ी ऐसे 20 मिनट लगा देता हूँ मैं कनाडा हो इंडिया आई डोंट गिव अ फक बाय